इसलिए बेटा सारे किरचॉफ्स लॉज हैं, इनको अप्लाई कर सकते हैं, स्पेशली व्हेन वी आर इंटेंडिंग टू सॉल्व द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स। बेटा हम जब भी बेटे करंट इलेक्ट्रिसिटी के कंसेप्ट की बात करते हैं, वी ऑलवेज टॉक अबाउट इलेक्ट्रिक करंट, पोटेंशियल डिफरेंस, ईएमएफ ऑफ द सेल एंड ऑल दैट। बेटा तो जो किरचॉफ्स लॉज हैं, ये आपको इजीली इजी वे में जो अननोन आपका करंट है किसी भी पर्टिकुलर ब्रांच ऑफ द नेटवर्क ऑफ द रेजिस्टर्स में, उसको कैलकुलेट करने में हेल्प करेगा। एंड इवन वी कैन कैलकुलेट सम ऑफ द अननोन रेजिस्टेंस बाय मेकिंग यूज ऑफ द किरचॉफ्स लॉज। बेटा दो बेसिकली लॉज हैं हमारे पास, नॉट गोइंग इन टू द बैकग्राउंड अगेन एंड अगेन बिकॉज वी आर जस्ट रिवाइजिंग द कंसेप्ट्स। बेटा आई विल डायरेक्टली कम ओवर टू किरचॉफ्स rules which we or laws which we use in order to tackle or in order to have the numericals completed as such. Beta, so first is beta junction rule. Junction rule beta, two rules we have according to this concept. Beta junction rule, according to this rule beta, algebraic sum of all the currents meeting at a point is always zero. Beta, let me write first, algebraic sum of all the currents meeting at a point is always zero. Beta, बेटे what do we mean by this particular statement that algebraic sum of all the currents is zero? In order to have this elaborated or explored, imagine that you are having a mesh or network of the given different conductors and these are getting linked or joined at one particular point O. Let I1 current is entering towards this point O, and here I2 current, let it be leaving, I3 current entering, I4 current, let it be leaving, and I5 current, let it be entering. Now by the statement sum of the currents meeting at the point is zero, we simply mean that summation of all the currents may be entering, may be leaving at this particular junction or point, this is equal to zero. And dear children, for our convenience, in order to have the numericals further solved, we take the currents approaching towards the point O as positive and the currents leaving from the point O as negative. I mean to say that we will write I1, I am writing all these currents in the bracket form in order to indicate or highlight the sign. I2, it will be taken as negative, plus I3 entering, प्लस I4 नेगेटिव डाल दिया लीविंग, प्लस I5 एंटरिंग, दिस इज इक्वल टू जीरो। वी आल्सो कैन से दैट I1 प्लस I3 प्लस I5 इज इक्वल टू I2 प्लस यूअर I4। यू आल्सो कैन से दैट द करंट्स एंटरिंग एट ए पॉइंट, these are equal to the currents leaving that point, that the currents entering these are equal to the currents leaving that particular junction or the point. One thing very important, CBSE sometimes asks you one mark question, that the junction rule, it is based upon the principle of conservation of beta charge. It is based upon the principle of conservation, charge beta, that charge can neither be created nor be destroyed, but we can convert one type of charge into the other type of charge just by friction
or by some other means, but keep one thing in mind that the currents, these remain as such constant or the same बेटे. So आइए बेटे आगे discuss करके देखें हमारे पास हमारा Kirchhoff's loop rule क्या है, second rule क्या है और वो किस concept और किस principle के ऊपर based है बेटे. आइए बेटे देखें second rule we have with us Kirchhoff's loop rule or we how will be using this rule in order to go far with the numerical problems with us. We have second rule as with a loop rule. I will be writing the statement part first of all with a this loop rule it with a directly states that the algebraic sum of it states that the algebraic sum of all the algebraic sum of all the potential drops and EMFs all the potential drops and EMFs in a particular loop jis bhi loop ki bete aap baat kar rahe ho beta along a closed path or loop EMFs along a closed path isko bete aap loop bhi keh sakte ho closed path ko again repeat karunga it states that the algebraic sum of the currents and the voltages that is the product of current and voltage your resistance and EMFs in a particular circuit or closed path or loop is always zero beta. ये रूल को कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं? ये रूल हमें कहता क्या है बेटे बेसिकली जब भी आप किसी भी क्लोज्ड पाथ की बात करोगे क्लोज्ड पाथ में हरेक कंपोनेंट के अक्रॉस जितना भी ईएमएफ होगा या वोल्टेज का ड्रॉप होगा वोल्टेज का ड्रॉप कैसे होगा बेटा व्हेन यू विल बी मार्किंग योर करंट एंड द रेजिस्टेंस एंड यू विल बी टेकिंग द प्रोडक्ट ऑफ द करंट एंड द रेजिस्टेंस दैट विल गिव यू पोटेंशियल ड्रॉप और बेटे डियर चिल्ड्रन वन थिंग मोर आपके सर्किट में करंट को जो है मेंटेन रखने के लिए आपका जो सर्किट है उसको एक आपने सोर्स ऑफ ईएमएफ जरूर लगाया होगा दैट इज व्हाई ईएमएफ्स इज रिटन ईएमएफ ले लो या आप अपना बेटे पोटेंशियल ड्रॉप ले लो इनका जो सम है दैट विल बेटे ऑलवेज स्टे कांस्टेंट इस चीज को बेटे और ज्यादा अच्छे से समझने के लिए वी हैव फ्यू पॉइंट्स विद अस दैट बड़े ध्यान से बेटे देखिएगा नोट भी कर लीजिएगा आपके काम आएगा बेटा द पोटेंशियल ड्रॉप्स ड्रॉप्स का मतलब है कम होता है इन द डायरेक्शन ऑफ करंट फ्लो बेटा जिस डायरेक्शन में करंट का फ्लो हो रहा है उस डायरेक्शन में बेटा आपका जो है पोटेंशियल ड्रॉप कर रहा है फॉल कर रहा है and we can also say that reverse to this is that the potential rises in the direction opposite to the current flow likh lijiye rises in a direction opposite to the current फ्लो जिस डायरेक्शन में बेटे करंट फ्लो कर रहा है आप उससे अपोजिट डायरेक्शन में चले जाइए दैट विल गिव यू द राइज ऑफ द पोटेंशियल और बच्चों सबसे जरूरी चीज है कि जो फॉल ऑफ द पोटेंशियल है फॉल ऑफ पोटेंशियल इट इज बेटे दो तरीके हो गए ना आपके पास एक फॉल हो गया एक बेटे राइज हो गया जब पोटेंशियल फॉल करेगा दैट वी विल टेक एज नेगेटिव एंड बेटे जो राइज है राइज ऑफ पोटेंशियल इसको हम बेटा पॉजिटिव लेंगे और सबसे जरूरी चीज बेटा अब हम बात करेंगे ईएमएफ्स बेटा
in the direction of the current I into R, बेटे जो है आप उसको नेगेटिव ले लोगे बेटा. क्यों नेगेटिव ले लोगे? क्योंकि पोटेंशियल ड्रॉप करेगा. मैं रिपीट करूंगा, जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है आपका, आप उस डायरेक्शन में आपका जो आई है उसको नेगेटिव ले लोगे, सो दैट आप पोटेंशियल्स को एज नेगेटिव ट्रीट कर लो. इस चीज को बेटे मैं लिख भी देता हूं, इन द डायरेक्शन ऑफ द करंट, इधर लिख देता हूं बेटा, इन द डायरेक्शन ऑफ करंट फ्लो आपका आई और आर. ये बेटे देखिए प्रोडक्ट है आपका आई और आर. लेट मी टिल्ट द कैमरा. द प्रोडक्ट ऑफ आई एंड आर, इसको बेटे आप लोगे नेगेटिव. और इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास एक और बचा है, ईएमएफ हम बेटे नेगेटिव लेंगे जब हम पॉजिटिव टू नेगेटिव ऑफ द सेल मूव कर रहे हैं. ईएमएफ ऑफ ए सेल इज टेकन एज, हम बेटे कब इसको ईएमएफ को नेगेटिव लेंगे? टेकन एज नेगेटिव व्हेन वी मूव फ्रॉम पॉजिटिव टर्मिनल टू नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द सेल. आपको सेल दे रखा है, आप सेल के पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ मूव कर गए हैं, तब आप अपना ईएमएफ नेगेटिव लोगे. ये पॉइंट्स आपकी काफी हेल्प कर देंगे जब आप न्यूमेरिकल्स बेटा सॉल्व करोगे. तो आइए अब मैं आपको एक बार वंस अगेन ये रूल्स जो हैं दोनों आपके, इनको बेटे अप्लाई करके बता देता हूं. और बिफोर अप्लाइंग दीज रूल्स, लेट्स रिकैप्चुलेट ऑल द पॉइंट्स. पोटेंशियल करंट की डायरेक्शन में फॉल करता है, फॉल ऑफ पोटेंशियल नेगेटिव लेंगे. पोटेंशियल करंट की डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन में राइज करेगा, राइज को पॉजिटिव लेंगे. और इससे भी जरूरी है, आप जब करंट की डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, करंट का और रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट आप नेगेटिव लोगे. आप सेल की ईएमएफ को नेगेटिव कब लोगे? जब आप हायर टू लोअर पोटेंशियल जा रहे हैं, सेल के नेगेटिव से पॉजिटिव पोटेंशियल टर्मिनल की तरफ जा रहे हैं थ्रू द इलेक्ट्रोलाइट. आउटर सर्किट नहीं कह रहा हूं. सो आइए मैं इसको नहीं रब करता और इस तरफ मैं एक सर्किट छोटा सा बेटे आपको बनाकर समझा देता हूं. इमेजिन आपके पास बेटे ये कुछ नेटवर्क रेजिस्टर्स का दिया हुआ है. लेट इट बी फर्स्ट रेजिस्टर एंड लेट इट बी द सेकंड रेजिस्टर गिवन टू यू डियर चिल्ड्रन. और यहाँ पे आप इमेजिन कर लीजिए थर्ड रेजिस्टर आपको दे रखा है एंड हेयर यू हैव बीन गिवन फोर्थ रेजिस्टर. एक रेजिस्टर बेटा मिडल में भी आपको दे रखा है ऐसे. अब देखिए इसमें सोर्स ऑफ ईएमएफ ने हमने शो नहीं किया है. मैं अपनी तरफ से यहाँ पे एक बेटा सेल अटैच कर देता हूँ इस ब्रांच में. लेट इट बी द रेजिस्टर और यहाँ पे मैंने एक सेल इस तरीके से पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल्स मार्क करके शो कर दिया. और ये इसके बाहर वाले पार्ट में जो आपका सोर्स ऑफ ईएमएफ है, यानी सेल एक हमने इसमें भी अटैच कर दिया बेटा. और सेल के साथ साथ आप एक बेटे रेजिस्टर भी यहाँ पे लगा सकते हो. पहले रेजिस्टर ही लगा लेते हैं. लेट इट बी द रेजिस्टर अटैच्ड ओवर हियर एंड लेट इट बी द सेल. और ये आपका बेटे एक सिंपल सा सर्किट कंप्लीट हो गया है. इसकी ईएमएफ को E1, इसकी ईएमएफ को पुत्र E2 जो है आप बोल सकते हैं. देन बेटे आप रेजिस्टेंसेस की मार्किंग कर लीजिए. लेट इट बी R1, लेट इट बी R2 बेटा. दो रेजिस्टर्स आपके ये दो ब्रांचेस में हो गए हैं. देन R3, R4, R5, R6 कह सकते हो आप. R3, R4, R5 एंड लेट इट बी R6 बेटे. ये आपने रेजिस्टेंसेस बेटे मार्क करने के बाद आप अब बात कर लोगे कि आपके पास बेटे जो है इस सिचुएशन में करंट्स किस तरीके से मूव कर रहे हैं. ये पॉइंट ले लीजिए, यहां से करंट आपका I1 इस R1 रेजिस्टर में से फ्लो कर गया बेटा डियर चिल्ड्रन. और आपका जो करंट इस केस में है
सेकंड सिचुएशन में आई थ्री और आई फाइव ये आप इन ब्रांचेस में शो कर सकते हैं. आई थ्री आपका आई वन में से इधर चला गया, लेट इट बी आई फाइव फ्लोइंग थ्रू दिस ब्रांच. और आपका जो बेटा सेकंड रेजिस्टर है इसमें से जो करंट मूव कर रहा है लेट इट बी आई टू, और ये इस तरीके से मूव करेगा. ये आपका आई फाइव आ रहा था और ये करंट आपका इमेजिन कर लीजिए आई फोर है. आई फोर और आई थ्री मिल जाएंगे और ये आपको बेटा जो आउट गोइंग करंट है ये आपको प्रोवाइड कर देंगे. इस केस में बेटा व्हाट वी कैन डू इज दैट वी कैन से दैट कि ये जो करंट आपका मिलकर बाहर वाली ब्रांच में फ्लो कर रहा है पॉजिटिव से ही स्टार्ट होगा ना, बिकॉज ये सिक्स्थ रेजिस्टर है. आई कैन मार्क इट एज बेटे आई सिक्स बेटा. नाउ बेटे आ जाइए, मैं इसको लूप को लूप नंबर वन बोल देता हूं इसको, इस केस में इसको मैं लूप नंबर टू बोल देता हूं एंड लेट इट बी माई लूप नंबर थ्री. यहां से ऐसे ये दिस वे और ये लूप ऐसे, ये लूप ऐसे बेटा. अब आइए हम अपना रूल अप्लाई करके देखें बेटा. आपका जो लूप नंबर वन है, लूप नंबर वन में आप आई वन की डायरेक्शन में मूव किए, आई फाइव की डायरेक्शन में मूव किए, नेगेटिव टर्मिनल पहले आ गया. अब आपका हमने कहा था हम ईएमएफ को नेगेटिव तब लेंगे जब नेगेटिव टू पॉजिटिव थ्रू द इलेक्ट्रोलाइट मूव करेंगे. हेयर यू आर मूविंग फ्रॉम नेगेटिव टू द पॉजिटिव थ्रू द इलेक्ट्रोलाइट, इट मस्ट बी टेकन एज पॉजिटिव. आइए देखें देन आई वन माइनस आई वन आर वन, आप करंट की डायरेक्शन में है. दिस इज माइनस आई फाइव आर फाइव, अगेन करंट की डायरेक्शन में है. प्लस ई टू, आप नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहे हो. प्लस आई टू आर टू इज इक्वल टू पुत्र जीरो. सो बेटे आई कैन सी अपने ये बच्चे बैठे हैं, निखिल, अवनीत, दिमाग, मेहर, म्यंक. बेटे ये सारा समझ आ रहा है आप लोगों को पुत्र? ये लूप रूल कैसे मैं अप्लाई कर रहा हूँ, स्पेशली ये इक्वेशन कैसे लिख रहा हूँ? किसी भी स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे बता दीजिए. अवनीत इज सेइंग इट्स ओके. और निखिल, दिमांक, बेटे कोई दिक्कत नहीं रहनी चाहिए. अब बहुत बार हमने रिवाइज कर लिया ये. आई होप मैं रिपीट ही कर देता हूँ एक बार. आप करंट की डायरेक्शन में जा रहे हो, करंट की डायरेक्शन में हमने कहा था कि करंट के फ्लो की डायरेक्शन में पोटेंशियल फॉल करेगा एंड फॉल ऑफ पोटेंशियल विल बी टेकन एज नेगेटिव, दैट इज वाई नेगेटिव. ये पोटेंशियल ही है, V इज इक्वल टू आई इनटू आर. इधर आ जाइए फाइव वाले ब्रांच में, आप अगेन करंट की डायरेक्शन में हो. आई फाइव आर फाइव, इट इज अगेन नेगेटिव. अब यहाँ आइए, नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहे हो आप. हमने बोला था ईएमएफ को नेगेटिव तब लेंगे जब आप बैटरी के पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ थ्रू द इलेक्ट्रोलाइट, दिस वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, मूव करोगे. तो लेकिन यहाँ पे आप नेगेटिव टू पॉजिटिव जा रहे हो, दैट्स वाई दिस ईएमएफ इज टेकन एज पॉजिटिव. एंड अब आप इस ब्रांच को देखिए, आपका करंट और आप अपोजिट डायरेक्शन में हैं, दैट इज वाई इट इज टेकन पॉजिटिव. सो दिस इज हाउ यू विल अप्लाई योर लूप रूल इन लूप नंबर वन बेटे. अब आप आ जाइए लूप नंबर टू की बात करके देखें. लूप नंबर टू आपका ये पड़ा है बेटा, लूप नंबर टू बेटे. इसमें लेट मी कंसंट्रेट वंस अगेन. यहां से आप अगर शुरू करें, आप आई थ्री की डायरेक्शन में मूव कर रहे हो, आप इसको नेगेटिव ले लोगे, यहां पॉजिटिव और यहां पॉजिटिव. सो आई कैन से माइनस आई थ्री आर थ्री, ये वाला ब्रांच. अब आप अपोजिट हो गए हो. प्लस आई फोर आर फोर, अगेन आप पॉजिटिव लोगे. आई फाइव आर फाइव, इनका सम जीरो के बराबर हो जाएगा. आई होप इट इज क्लियर टू यू ऑल बेटा. वंस अगेन, निखिल, दिमांक, मिहिर, म्यंक, निखिल, सेकंड इक्वेशन इज क्लियर टू यू ऑल बेटा? नाइस बेटे. अब आप यहां से स्टार्ट कर लीजिए, यहां से स्टार्ट होकर ऐसे घूमकर इस तरीके से वापस आ जाइए लूप नंबर थ्री. लेट अस अप्लाई दिस रूल ओवर हियर वंस अगेन. मैं ये पार्ट रब कर लेता हूं ताकि ये रूल हमारा लिखा रह जाए. आई टू आर टू, यहां से शुरू कर लीजिए आप.
बिकॉज जब आप चलोगे तो यहां से आपने मान लीजिए स्टार्ट किया, दिस इज माइनस आई टू आर टू, आप चले जा रहे हो, यहां पे आपको पॉजिटिव टर्मिनल पहले मिल गया माइनस ई टू, राइट बेटा। अब आप आई फोर आर फोर की डायरेक्शन में हो, आई फोर आर फोर, अब आप ऐसे आ रहे हो, नेगेटिव टर्मिनल पहले आ गया प्लस ई वन, अगेन आप करंट की डायरेक्शन में हो, इट विल बी प्लस सॉरी माइनस आई सिक्स आर सिक्स इज इक्वल टू जीरो बेटा। रिपीट कर देता हूं बेटे एक बार मैं फिर से, आप यहां से स्टार्ट हो रहे हो, आई टू आर टू की डायरेक्शन में हो, दैट इज वाई नेगेटिव, पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहे हो, देखिए EMF is taken as negative when we move from positive to the negative terminal of the cell. एक word add कर लीजिएगा through the electrolyte, right? Then ये negative हो गया, आप again current की direction में हैं, that is why again negative. ऐसे आप जब move करके यहाँ आए, battery का negative, cell का negative आपने पहले encounter किया, negative to positive, positive बन गया EMF. और आप इसकी current की direction में हो, it will be again negative. So this is how you are supposed to apply this particular loop rule as such bete. I have few minutes with me. Ek numerical bete mein aapko iske saath related jo hai wo discuss karke bata deta hun. Let me, yes bete. I have one numerical with me. Aapke liye main likh ke laya tha. Aapko concept clear ho jaye. To us case mein beta we will be having this discussed as such with it. Let us concentrate ki hum kaise isko dekh sakte hain, soch sakte hain aur calculate kar sakte hain, especially numericals ki sense mein. Ek circuit bete main bana ke laya tha aapke liye, ek circuit aapko de rakha hai, isme aapko ek ye cell diya hua hai aur aapko ek pure resistor de rakha hai, then आपको एक और सेल दिया हुआ है, एक और आपको रेजिस्टर दिया हुआ है, देन आपको एक और रेजिस्टर जो है दैट इज बेटे गिवन, इनको सबको आपने इस तरीके से बेटा कंबाइन किया है, सारे रेजिस्टर्स को कंबाइन करने के बाद आपको जो मार्किंग्स हैं बेटा ये दी गई हैं। वी हैव बीन गिवन 24 वोल्ट्स, this is bete 2 ohm resistor, this is 27 volts, this is a 6 ohm resistor, this is bete 4 ohm resistor, aur aapko isme currents mark karke diye hue hain luckily, this is current i1, aise aa raha hoga i1 then beta, aur ye jab aapka i1 idhar aa gaya, ye dekhiye ye i1 aa raha hai, aage iske liye do branches available hain, उन्होंने I2 इस तरफ मार्क किया है एंड I3 इस तरफ मार्क कर रखा है, तो ये आपका I3, दिस इज I3, दिस इज बेटे I2, ये दोनों मिल जाएंगे I3 एंड I2, अगेन आपको I1 दे देंगे, और आपको उन्होंने मार्किंग करके दी हुई है इस मेश की, स्मॉल a, b, c, d एंड पुत्र e एंड बेटे f. आपको करना क्या है इस लूप में, क्या करके आपको दिखाओ दिखाना है, आपने आपने करंट निकालना है आई वन आई टू और आई थ्री की वैल्यूज बेटा। सो आइए बेटे फटाफट इसको करके देखें, ए बी सी डी ए, ये वाला लूप देखो, लूप ए बी सी डी ए, यहां ये ऊपर वाला लूप, इस लूप में जब आप मूव करोगे बेटा इन द एंटी क्लॉकवाइज सेंस, यहां से आप इसको लूप नंबर वन कह लीजिए, ऐसे इसको लूप रूल को लगा लीजिए, यहां से आप शुरू हो गए हो, ये आपने सबसे पहले बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल इनकाउंटर किया माइनस 27, आप करंट की डायरेक्शन में हो माइनस 6 इनटू आई टू, देन आप अगेन करंट की डायरेक्शन में हैं माइनस टू आई वन, पॉजिटिव टर्मिनल पहले आ गया, 24 इज इक्वल टू पुत्र जीरो बेटा। तो निखिल, भीमांक, मिहिर, मयंक, अवनीत,
बच्चों देखो ये समझ आ गया कैसे लिखा मैंने, निखिल यस दिमांग, सर वेरी यस सर नाइस, बहुत बढ़िया बेटा। आप अब इन टर्म्स को थोड़ा सा रीअरेंज कर लीजिए ताकि आप इन टर्म्स की रीअरेंजमेंट के बाद इनको कुछ इस तरीके से लिख सकते हो बेटा, दिस इज -2i1 ये टर्म मैंने उठा लिया, देन बेटा -6i2 ये उठा लिया, इन दोनों टर्म्स को आप करोगे तो ये -3 आ जाएगा, ऑन द अदर साइड ले जाइए इट विल बी योर बेटे +3। एक इक्वेशन मेरे पास उत्तर ये बन गया। नाउ लेट अस कंसंट्रेट अपॉन दिस लूप बेटा, आपको ये नीचे वाला जो लूप दे रखा है CDFEC, CDFEC ये वाला एक बार लूप आप देखिए, फोकस करिए इस लूप पे और आप देखेंगे इसमें यहां से आप इसको लूप नंबर 2 बोल दोगे, ऐसे आप लगा लोगे, यहां से मूव करना स्टार्ट करते हैं। दिस इज -4i3, करंट की डायरेक्शन में हो, अब आप अपोजिट डायरेक्शन में आ गए यहां पे +6i2, नेगेटिव टर्मिनल पहले आ गया, +27 इज इक्वल टू 0। रीअरेंज कर लीजिए टर्म्स को, माइनस इन इन दोनों को बेटे मैं दूसरी तरफ लेके जा रहा हूं, -6i2 +4i3 दिस इज इक्वल टू 27, ये आपके पास बेटे आपका इक्वेशन सेकंड बन गया। लेट मी एडजस्ट द कैमरा, दिस इज देयर बेटा। मेहर, मयंक, भवनीत, अवनीत, निखिल, इस इक्वेशन को लिखने में कोई मुश्किल तो नहीं आपको लग रही? नो सर ऑल वेल, यस सर ठीक है बेटे। देन ये सी पॉइंट पे जरा देखिएगा, ये पॉइंट पे आपका I1 करंट आ रहा था, I3 और I2 दो ब्रांचेस में ये डिवाइड हो रहा है, तो यू विल से दैट I1 इज इक्वल टू I2 +I3, ये आपने जंक्शन रूल की हेल्प के साथ निकाल लिया, ये आपके पास बेटे आपका जो है थर्ड इक्वेशन बन गया। इसको आप I3 को यहाँ पे पुट कर सकते हो, फिर आपका ये इक्वेशन और ये इक्वेशन यूनिफॉर्म हो जाएंगे। लेट अस डू दिस बेटा, I3 आपके पास जो है I1 -I2 हो जाएगा, यहां पुट कर सकते हो आप -6I2 +4I1 -I2 दिस इज इक्वल टू 27, -6I2 +4I1 -4I2 इज 27, -6 एंड -4 चेक कर लीजिएगा कोई इसमें गलती ना हो जाए बेटा, -6 एंड -4I2 आपको -10I2 दे देगा, +4I1 दिस इज 27, ये मेरे पास एक नया इक्वेशन बन गया। एक ये ऑलरेडी है, I1 को पहले लिख लेना चाहिए था, सो दिस इज 4I1 -10I2 इज इक्वल टू 27। तो अब आप इसको और इसको सॉल्व कर लेते हैं और हमारे पास I1 और I2 जो है इनकी वैल्यूज निकल आएंगी बेटा। सो लेट अस विद वंस अगेन कंसंट्रेट अपॉन दिस। अब मैं ये सर्किट को रब कर रहा हूं और आइए वैल्यूज पुट करने के बाद लेट मी फाइंड आउट कि मुझे क्या इक्वेशंस मिलती हैं। इसका मैं डबल कर रहा हूं इक्वेशन का ताकि 4 हो जाए यहाँ पे, सो इट विल बी माइनस दिस इज 4i1 -12i2 इज इक्वल टू 6। इसको मैं ऐसे लिख रहा हूं, दिस इज 4i1 -10i2 इज इक्वल टू 27। ये देखिए ऐड कर दीजिए इनको और आपको मिल गया जी -22i2 इज इक्वल टू दिस इज 33, 11 2s 11 3s, -2i2 इज 3i2 -3y2। जरा चेक करिए बेटा इतना आता है आपका I2 की नहीं आता, I2 -1.5 मेरे पास आ रहा है और मुझे चेक करने दीजिए आंसर,
whether it is there or not. Minus 1.5 ampere, yes, इतना ही है बेटा. अब आप I2 निकल गया तो I1 यहां से निकाल लो, इस इक्वेशन की हेल्प से निकाल लो. यहां पे ये देखिए, आप पुट कर दीजिए माइनस टू आई वन, आई टू आपका था 3/2 था ना बेटा, तो यहाँ 1.5 कह लो. ये जब आप करोगे तो प्लस ये 9 आ जाएगा, माइनस 6 इंटू 1.5, ये 9 आ गया ना बेटा. दिस इज इक्वल टू 3 माइनस 2 आई टू, इट इज इक्वल टू माइनस 6 बेटा, है ना. एंड आई टू दिस इज इक्वल टू, ओहो आई वन आएगा ये, दिस इज इक्वल टू 3 एम्पियर्स. लेट मी चेक, यू ऑल्सो चेक यूर आंसर, इट इज यस, आई वन इज 3 एम्पियर्स. तो आई थ्री यहां से निकल जाएगा, ये देखिए आई थ्री दिस इज इक्वल टू आई वन आपका 3 था, माइनस माइनस डबल कर दीजिए, 3 माइनस माइनस प्लस हो गया ना बेटा 1.5, दिस इज 4.5 एम्पियर्स. सो आई होप कि सारे स्टूडेंट्स को बेटा ये क्लियर हो गया होगा. निखिल, विमांक, मिहिर, मयंक, जसकरण, अवनीत, भवनीत बेटा, लेट मी नो दैट आपको ये सारा क्लियर है पुत्र. यस सर. इसके साथ रिलेटेड बेटे कुछ प्रॉब्लम्स करके देख लेना. अब मेरे नेक्स्ट क्लास के बच्चे फिर बाहर आ गए हैं, वेट कर रहे हैं. सो थम्स अप फ्रॉम माय साइड टू यू ऑल. थैंक यू ऑल बेटा.